ठीक होंगे। आज हम कर रहे हैं चूज लेफ्ट और राइट, ठीक है। इसमें होगा आपकी इस साइड पे भी चीज होगी, इस साइड पे भी चीज होगी, ठीक है। आपने कोई भी हैंड दिखा के चीज लेनी है, ठीक है। यस ओके जो चलो आप सब बैठ जाओ, जिसका मैं बुलाऊंगा वो आएगा। आगे देखो आप आगे देखो। चलो कौन सी साइड से ये आपने देखना नहीं है, आपने यही से कहना है। आपने इधर खड़ा होना। कौन सी साइड से लोगी। लेफ्ट ये चलो अभी सुभान सुभान चलो बताओ लेफ्ट और राइट। पक्की बात है, पक्की सोच लिया, दोबारा फिर ना कहना मुझे सही चीज नहीं मिली। यही चलो सुभान क्या छोड़ गया सुभान। चलो अभी हुज़ैफा सीधे देखो, बताओ कौन से हैंड वाली चीज लोगे। कंफर्म है, दोबारा ना कहना कि मुझे गलत चीज दे दी। यही चाहिए, पक्की बात है। ये लो चलो अभी हरीम आ जाओ। आपको कौन सी साइड वाली चीज चाहिए। पक्की बात है। पक्की बात है, पक्की बात है, पक्की बात है। ये लो चलो हाँ, ये लो चलो अभी हसन बताओ लेफ्ट और राइट। पक्की बात है, कंफर्म दे दो। चलो अभी उमर बताओ लेफ्ट और राइट। पक्की बात है, कंफर्म, दोबारा ना कहना मुझे बताया नहीं। सोच लो दोबारा, ठीक है। दोबारा